गाइस हम लोग आ रहे हैं HFC का पिज़्ज़ा, तो मैं आपको दिखाता हूँ। गाइस ये देख सकते हैं मेरे पास HFC का पिज़्ज़ा आ गया है, तो चलो अभी इसको अनबॉक्स करते हैं। ओह गाइस ये है HFC का पिज़्ज़ा, यहाँ पर केचप्स भी है। ये देखो, अभी मैं जब खाता हूँ इससे केचप को लेते हैं और अभी मैं इसको आधा पीस खाता हूँ। तो अभी मेरे पास अपने जगह 1 2 3 आ गया मेरे पास। ये देखो गाइस, अभी हम लोग खाते हैं 1 2